जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टीवीएस अपाचे 160 का रिव्यू। तो दोस्तों शुरू करता हूँ मैं इसकी लाइक्स और डिसलाइक्स से। पहली चीज़ दोस्तों जो मुझे इस बाइक की बहुत अच्छी लगी है वो है इसका ओवरऑल लुक। हर एंगल से बाइक बहुत अच्छी लगती है। चाहे आप इसका फ्यूल टैंक देख लीजिए, चाहे आप इसको पीछे से आपका इसका एग्जॉस्ट का डिज़ाइन देख लीजिए, आप पीछे से इसका डिज़ाइन देख लीजिए, और पूरा जो लुक है पूरा कॉम्पैक्ट लगता है और डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगता है। तो डिज़ाइन के मामले में मुझे बाइक बहुत अच्छी लगती है। 160 सीसी कैटेगरी में बाइक बहुत ही जमती है। ठीक है दोस्तों, तो ये मुझे इसकी बाइक की बहुत अच्छी बात लगी, इसका लुक्स। दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूँ तो दूसरी जो मुझे चीज़ बहुत अच्छी लगी है वो है इसकी कंफर्टेबल सीट। राइडर पिलियन दोनों के लिए बहुत कंफर्टेबल है। साथ ही साथ जो पीछे के ग्रैब रेल दिए गए हैं ये भी बहुत अच्छे डिज़ाइन में दिए गए हैं और आराम से इसको कोई भी व्यक्ति इसको पकड़ के आराम से बैठ सकता है। तो कंफर्टेबल बहुत है सीट इसकी। तीसरी चीज़ दोस्तों जो एक समस्या थी टीवीएस अपाचे 160-180 सीसी के साथ पहले, वो था इसका वाइब्रेशन। और अब इंजन इसका बहुत ही बढ़िया हो गया है, रिफाइंड हो गया है। वाइब्रेशन पूरी तरीके से ख़त्म हो गई है। बहुत हल्की सी वाइब्रेशन है, ना के बराबर, लेकिन जो वाइब्रेशन की मेन समस्या थी वो पूरी तरीके से अपाचे की अब ख़त्म हो चुकी है और ये बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट दोस्तों जो इसका पूरा डिजिटल मीटर है ये बहुत अच्छा है। हर तरह की इसमें डिटेल आपको मिल जाएगी जो भी चाहिए, और आपको पढ़ने में भी बहुत आसानी से आप इसको देख सकते हैं। तो किसी भी तरह की दिक्कत आपको नहीं होगी। अगली जो चीज़ है, ये जो इसका टैंक का जो आप डिज़ाइन देख रहे हैं, साइड में हट के जो आप ये डिज़ाइन अलग से जो बनाया गया है, और ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है, जो टीवीएस अपनी बिल्ड क्वालिटी पे जो इतना काम कर रहा है वो मुझे बहुत अच्छा लगा। नेगेटिव्स की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो ब्रेक्स के मामले में मुझे इतनी अच्छी ये बाइक नहीं लगी। जो अपाचे 160 पहले जो आती थी अगर मैं उससे कंपेयर करूँ तो ब्रेक्स में थोड़ा सा मुझे कमी महसूस हुई है। हालांकि डबल डिस्क ब्रेक हैं, लेकिन ब्रेक्स में थोड़ी सी कमी मुझे महसूस हुई है। मैं ये नहीं कह रहा कि ब्रेक बहुत बेकार हैं, लेकिन ब्रेक इम्प्रूव हो सकते थे इस बाइक के। ठीक है दोस्तों, एक बात मैं आपसे कह दूं कि एग्जॉस्ट नोट की साउंड मैं लास्ट में डालूंगा इसमें, और एग्जॉस्ट नोट की साउंड मुझे बहुत अच्छी लगी है। एक चीज़ और जो मुझे इसकी बाइक की अच्छी नहीं लगी वो है इसका गियर शिफ्टिंग इतनी स्मूथ नहीं है, तो थोड़ी हार्ड है, तो वो मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी। दोस्तों अगर मैं बात करूं इसकी माइलेज की, तो मैंने इस बाइक को दो तरीके से टेस्ट किया। पहले मैंने इसको बहुत ही मतलब तेज़ी से चला के देखा, रश ड्राइविंग करी, तो उसमें मुझे इसका जो माइलेज आया वो आया 37 किलोमीटर पर लीटर का। और फिर मैंने इसको बिल्कुल आराम से प्यार से इसको बाइक को चलाया तो मुझे इसका माइलेज जो मिला वो मिला 47 किलोमीटर पर लीटर का। तो दोस्तों ये था इसका माइलेज। और अगर दोस्तों मैं इसकी टॉप स्पीड की बात करूँ तो टॉप स्पीड भी मैंने इस बाइक की टेस्ट की थी। टॉप स्पीड जब मैंने इसको टेस्ट की तो इसको मैंने 2 बार टेस्ट किया बाइक को, और जो मैंने टॉप स्पीड अचीव की है इस बाइक से वो की है 117 किलोमीटर पर आवर, मतलब 117 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड तक मैं इस बाइक से अचीव कर पाया हूँ। और मुझे ये बाइक काफ़ी अच्छी लगी है, काफ़ी पसंद आई है। स्पेशली इसका जो एग्जॉस्ट की जो साउंड है वो बहुत अच्छी लगी है। लास्ट में मैं वीडियो में डाल दूंगा। और काफ़ी सारी कमियां जो अपाचे में पहले थी, स्पेशली वाइब्रेशन की मैं कहूँगा, तो बहुत हद तक टीवीएस अपनी चीज़ों को बहुत बढ़िया बनाता जा रहा है। और ये बाइक आप बिल्कुल ले सकते हैं। जो कीमत की बात है, डबल डिस्क वेरिएंट है, इसकी कीमत है 96,000 रुपये। इसके अलावा भी इसमें सिंगल डिस्क वेरिएंट भी एक बाइक आती है, और इसमें FI भी एक बाइक आती है। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो, आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी। आज के लिए इतना ही। कोई भी क्वेश्चन आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अपने आसपास सफाई रखिए, अपना ध्यान रखिए और अपने देश को साफ सुथरा रखिए। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, टेक केयर।